देखु वर्षा दिने वर्षा हम शीत दिने शीत हम शीत दिने थंडा छिंक काश आवाहमान कालू जिते पृथ्वी या से दिन ठू ये जिनस चली बर्तमान जिते कोविड-19 2019 मसीह आसला तापर तार कराल रूप आम देखिले से बचापी आम कोविड इन्फेक्शन भी आमको है सहित तीन तीन टीका नहीं आम बंचीचे तार जो कोविड से बर्तमान आम भितर गोटे एंडेमिक रेस्पिरेटरी भाइरस होगी रहीगला तेणु प्रथमतः कोविड पर चिंता करने दरकार नहीं। नंबर 2 केवल कोविड जे नुआ किंबा नोवेल भाइरस थिला ता कराल बर्तमान सरीगला ता छड़ा जो पुराना भाइरस गुड़ाक थिला मु कहबी राइनो भाइरस इन्फ्लुएंजा किंबा फ्लू भाइरस पारा इन्फ्लुएंजा भाइरस तापरे आरएसबी भाइरस रेस्पिरेटरी सिंसिटियल भाइरस ह्यूमन मेटानिमो भाइरस आपण यही चैनल आप जिते ह्यूमन मेटानिमो भाइरस आउटब्रेक होता से आम लोक मानक सचेतन करते आपणकर आहरी जदि किसी भाइरस आम कहवा ता भितर आपणकर आरएसबी भाइरस गला आडिनो भाइरस है ये सबू भाइरस गुड़ाक शीत दिने बिकज ऑफ ड्राई एयर आउ माने क्लोज कंपैक्ट रूम रे आमे रहू तेणु ट्रांसमिसिबिलिटी बढ़ी जाए तेणु जदि आमे गोटे घरे 2 जण छुआ 2टा बापा माँ आउ तांकर बुढ़ा बापा माँ अच्छी 6 जण अच्छी जदि गोटे स्कूल रे पिला जाऊँगी आउ गोटे पिला को जदि थंडा छिंक होती से क्रॉस इन्फेक्शन नहीं कि घरे पशिले घरे समस्त को हम किंबा जदि छुआटा न आणुचे आमे काम क्षेत्र में जाऊे आमे ऑफिस रे क्या थंडा होता जो आमे आनिले आमे घरे ताले समस्त को हम किंबा आमे जदि कहबा बुढ़ा वयस्क बापा माँ मॉर्निंग वॉक रे जाउछंती 3-4 जण 5 जण वयस्क लोक एकाठी हो जाऊँ ता भीतर जन क्या कहले से भी हम तेणु यहाँ कह ट्रांसमिसिबिलिटी क्रॉस इन्फेक्शन भाइरस मानकर अधिका तेणु आमे जेतेबेले घरे रहिले जितेबले आम जानिले जे आमको थंडा काश छिंक होउची सबुठु बेस्ट है 5 दिन आम स्कूल रे पिला को छाड़बानी सो दैट कहापाई आम पिला को छाड़ी दिंतु आम आउ अन्य पिला को नहू यहाँ गोटे प्रतिकार सेकेंड है आम ए भयानक हबानी किंबा यहाँ नहीं जे आमको निमोनिया करी मारिदेव सेमती किसी डरबार ना प्रथमतः कौन हुए कार लक्षण है मुंड बथा टी हम हाई ग्रेड ज्वर हो पाए बहुत पिला माँ मैंने विव्रत हो जाती आज्ञा पारासीटामल देले ज्वर कमुनी आम किसी औषध देवाक मुझे फोल्डेड हैंड रे माने रिक्वेस्ट करी छोट पिला 14 वर्ष तल पिला आपण किंबा बड़ लोक पारासीटामल छड़ा आउ किसी ज्वर पर औषध दिंतु ना यहाँ को 6 घंटा को थे देपारे आ 6 घंटा भितर ज्वर आसिले ओदा कनारे पोछिबे। सेकेंड है नाक रु छिंक थंडा जदि किसी है आम ताकू बेले बेले भाइरस चलीगला अनेक दिन धरी रोचे इट इज ऑल बिकज ऑफ एलर्जी इन्फेक्शन 5 दिन है किंतु तापर आलर्जीटा किसी दिन लगी रहा तापाई आंटीहिस्टामिनिक लिवोसेट्रिजिन आम दिन को थे संध्या बेले दऊ जोटा कि 5-7 दिन इवन 10 दिन पर्यंत दऊ कहीं से आलर्जीटा कम नब ताकू भल कर रहा काश जिते काशटा हो ज्वर छाड़ीगला मुंड बथा छाड़ीगला सबू ठीक है पिला ठीक है कि काशुची बेसिकाली राति में शोला बेले काशुची यहाँ आलर्जिक कफ तो यही सब आलर्जिक कफ आपड़ जमी कहते बर्तमान जे आम बर्तमान काढ़ा दे पारिबा कि सुदिंग एजेंट बसे उपर पिला गोटे चामचा लेखा महू दे पारिबा किंबा आम कफ लजेंज गुड़ाक किसी अच्छी आम दे पारिबा जो थे से प्रतिकार घरोई चिकित्सा भल हो किंतु जो काश गुड़ाक धईसई आकार जीव ताकू आम साल्बुटामल कफ सिरप आम जोटा बर्तमान दे पारिबा जोटा कि 3-4 दिन भितर ठीक हो थंडा एलर्जी काटापी लिवोसेट्रिजिन राति दे पारिबा किंतु बर्तमान आपण के चैनल बर्तमान किसी दिन तले जो मध्य प्रदेश और राजस्थान जाते जो कफ सिरप नहीं जो डाइथिलिन ग्लाइकल नहीं गोटे हेबक होता से भारत वर्ष में कफ सिरप बैन करागला 4 वर्ष तल को दिज्वनी आम सेटा को बर्तमान ए जोड़बानी आम जेकोसी कफ सिरप कि जहाँ भी आम पिला क्षेत्र में देवा निकटस्थ स्वास्थ्य केन्द्र कि डाक्तर को पचारिकी देवा ओवर द काउंटर नहीं मेडिसिन आनिकी दबानी केवल 2टी जिनस देपर थंडा औषधटा देपर आउ ता सहित ज्वर औषध देपर यही 2टा आम घरे रखा दरकार आम देवा तापर जदि रियल काश हो काश औषध नवा ए बहुत जगह आप देखिए कफ सप्रेसेंट दिखाई जमी डेक्स्ट्रोमेथोफान कोडिन तो बर्तमान बैन होगा लिवोट्रोपेराजिन गोटे नुआ औषध आसमान को कहबी पिला क्षेत्र में यही कफ सप्रेसेंट किसी रोल ना जितेबाला आम दौचु कफ एक्सपेक्टोरेंट दौचु एक्सपेक्टोरेंट कि आम कह ब्रोंकोडाइलेटर तार रोल अच्छी आउ लेस देन 1 ईयर छोट पिला जो मैंने वर्षे तलू पिला तांकर काश प्लेन आम्ब्रोक्सल जोटा कि आम दिन को 2 थर कि 3 थर दे पारिबा सबुठु बड़ कथा है आम निजर इम्यूनिटी ठीक रखा आम पिला घरे आम वयस्क मान इम्यूनिटी बढ़ेबा से आपण निजको हाइड्रेशन करंतु भल करी पानी पियंतु फ्रूट्स खातु आ सहित जेतेकी भेजिटेबल पनीपरिबा
आमे कहू रेनबो डाएट माने कलरफुल डाएट खातु भात डाली खातु आपण देखिए निश्चय आपण शरीर इम्यूनिटी अधिका है जदि इम्यूनिटी अधिका है यही सब वायरल इन्फेक्शन शीत दिने आसब ही आसब ताकू कहीं रोकी पारे किंतु आसिले से 3-4-5 दिन भितर चलीज आम भितर गोटे लगे जे आमको यहाँ थंडा होता किंतु थंडा छाड़ीगला जदि बा थंडाटा 5-7 दिन 8 दिन लंबा रोचे ताहले किसी चिंता करवानी कौन सी आंटीबायोटिक रोल नहीं ओवर द काउंटर जाइए आम आजिथ्रोमाइसिन खाईदे मनक मन कि आमोक्सिसिलिन खाईदे जोटा कि भूल कहीं जेकोसी आंटीबायोटिक झाड़ा कर नुहे ता सहित इम्यूनिटी को तलक नहीं जाव वायरल इन्फेक्शन आम कह साधारणतः आम कहू वायरल इन्फेक्शन ट्रिटमेंट कले 7 दिन न ट्रिटमेंट कले 1 वीक ता अर्थ कौन आप ट्रिटमेंट करूँ न करूँ 5-7 दिन लगे ही लगे डाक्तर हिसाब से आम देखु प्रत्येक घरे घरे लोक मानक समस्त को इवन छोट नहीं बड़ पर्यंत समस्त काश थंडा छिंक चली तेणु आम मोटे पैनिक हेबानी आम निश्चय निजक निजे ठीक करने सुषम खाद्य खाइबा आउ छोट पिला जो माने 6 मास जो 5 वर्ष आपण निकटस्थ प्राइवेट डाक्तरखाना माने आमे जदि कहिबा जे आमे डाक्तर पेडियाट्रिक डाक्तर मानक पाखरे जाइए आपण फ्लू वैक्सीन नहीं पारिबे से फ्लू वैक्सीन 5 वर्ष पिलांक पर्यंत दऊ आ जो माने एडल्ट जार कोमोर्बिड थियो से माने मध्य आमर आजमा आमे कहबा सीओपीडी केसेस तो से माने समस्त फ्लू टीका नहीं पारिबे तो एई जो शीत दिने एई जो ठंडा काश ज्वर सब बेले एथर होची किंतु हेई पारे प्रति पीक रे गोटे गोटे समय अधिका हम से अधिका माने से भाइरसटा निश्चय गोटे टाइप म्यूटेड होइथिबो जोटा कि ट्रांसमिसिबिलिटी अधिका थिबो तापरे जेतेबेले अधिका पीक हम तापरे धीरे धीरे कमी जिवो आमर वर्तमान ठंडा पड़ुची ओडिसा रे तेणु सबु जगह ठंडा दारिंगबाड़ी आपण देखंतु 5 डिग्री तलकू गलानी प्रत्येक दिन किछि ना किछि ठंडा कमी कमी जाउची तेणु एई भितरे आपण पानिक हवा दरकार नहीं आपण निजको सुस्थ रखंतु जदि ठंडा होउची घरे आइसोलेशन 4-5 दिन रही जांतु आपण ऑफिस जातु घरे वर्क फ्रॉम होम करकिना चलांतु आ छुआ मानक जदि है मनक मन आंटीबायोटिक किंबा बड़ बड़ औषध दिंतु ना ज्वर हेले पैरासिटामोल ठंडा हेले आप आंटीहिस्टामिनिक लिवोसेट्रिजिन दिंतु आउ जोटा मु कहली जोटा सेफ कफ सिरप ब्रोंकोडायलेटर एक्सपेक्टोरेंट सेटा डाक्तर परामर्श नहीं दिंतु देखिए आपण पिला से 7-8 दिन भितर निश्चय भल हो तापर जदि किसी है आप स्वास्थ्य केन्द्र जाइए परामर्श नेबा उचित।